लो पापा तुमने बोतल मंगाई थी, ये रखी है, लो थोड़ा पी लेता हूँ। क्या तुम सुबह सुबह पीने लग गए? नहीं यार रहने दो। लाओ मम्मी मैं इसको रख के आती हूँ किचन में। आज पापा को कैसे भी करके दारू पिलानी है, इसलिए मैं इस दूध की बोतल में डाल के पापा को दे देती हूँ। नो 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 लो पापा दूध पी लो। अरे इसमें महक कैसी आ रही है? अरे वाह, अरे पापा पी लो। बेटा फेंक दी? हाँ मम्मी मैंने किचन में फेंक दी। वाह बेटा।